सवाल भी कमाल, तू संभाल ले फिलहाल ये सवाल। बिछा चाल क्या मैं चाल चलूं, चाल चल तू अपनी, मैं तुझे पहचान लूंगा। मैं अपनी महफिलों में सिर्फ तेरा ही नाम लूंगा। तुझे पसंद है धीमा लहजा और बस खामोशियां, मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा। क्या तेरे सारे आंसू मेरे हो सकते हैं, ऐसा है तो तेरे खातिर हम भी रो सकते हैं। मेरे खातिर मेरे रोने पर अब तुम बस हंसे ना एक बार, तेरी मुस्कुराहट के पीछे हम सब कुछ हो सकते हैं। क्या मेरी मोहब्बतों का कोई हिसाब नहीं है, तो तेरी आंखों में मेरे लिए कोई ख्वाब नहीं है। तुझे क्या ही करूं गमज़दा अब जाने दे, कि तेरे पास मेरे प्यार का जवाब नहीं है। कितनी मुद्दतें हुई